और ये गोखरू एक कमाल की चीज़ है। यदि आपको खांसी हो रही है, खांसी में भी इस गोखरू में यदि आप थोड़ा सा तुलसी के पत्ते मिला लें, थोड़ा सा सौंठ कूट करके यदि आप प्रयोग करें, तब भी तुरंत आपको इससे लाभ हो जाएगा। बहुत ही अच्छा यह पौधा है आपके खांसी के लिए भी। जिनको बहुमूत्र की शिकायत है, बार बार पेशाब जाना पड़ता है, रुक रुक करके पेशाब होता है, या जो हमारे बुजुर्ग हैं, जो हमारे बड़े हैं, उनको प्रोस्टेट की शिकायत हो जाती है, गोखरू को पाउडर करके बराबर मात्रा में काले तिल को मिला लें और गोखरू और काला तिल का पाउडर प्रातः सायं आप सेवन करें। आप देखेंगे आपको मिलेगी मुक्ति प्रोस्टेट की प्रॉब्लम से। और प्राणायाम भी आप नियमित रूप से अपनी दिनचर्या में सम्मिलित करें। मैं ये निवेदन करना चाहता हूँ कि थोड़ी सी देर का प्राणायाम, थोड़ी सी देर का योग, और हमारा सौभाग्य है कि आज इस दुनिया में सद्य स्वामी रामदेव जी जैसे जो हमें जगाने वाले, हमारी संस्कृति को और मोड़ने वाले महापुरुष हमारे बीच में हैं। उनके द्वारा सिखाए हुए योग को हम विभिन्न चैनलों के द्वारा घर बैठे बैठे सीख पा रहे हैं। तो आप उसको सीख करके थोड़ी सी इन जड़ी बूटियों का प्रयोग साथ में करने से भयानक बीमारियों से बच सकते हैं और जो आई हुई बीमारियों को आप ठीक कर सकते हैं।